अखन मधुबनी के रेलवे स्टेशन पर छी और देख सके छी हमरा पीछा जे एकटा ट्रेन देख रहल छी, जे ई ट्रेन के नाम छै अंत्योदय एक्सप्रेस छै, जे जयनगर से चलि कऽ उधना तक जाइ छै। और ई देख सके छी एतऽ जे छै ई ट्रेन नंबर, ट्रेन जे छै पटरी पर ठाढ़ छै और जे छै देख सके छी आगि के हवाले एकटा डब्बा देख सके छी अहाँ। हम कहबै अपन कैमरामैन के जे पैन कऽ के देखेथिन और देख सके छी एकटा डब्बा जे छै ओ जलि कऽ खाक भऽ जाइ छै। देखऽ के बात ई छै जे ट्रेन खड़ा रहै छै ओहि काल में आखिर की भऽ जाइ छै जे आगि लागि जाइ छै, या नहि तऽ कोनो पैसेंजर हेथिन, नहि तऽ कोनो जे गतिविधि के द्वारा अपराधी गतिविधि के लोग, नशाखुरानी के गिरोह के लोग जे अंदर में जाकऽ अपन ट्रेन पर मनमाना जे हक देखाबै छथिन, हुनका सबसे सेहो लगैया जे ई आगि लागल हेतै। लेकिन जांच के विषय छै, देख सकै छी फोरेंसिक के टीम आबऽ वाला छै, जांच होबऽ वाला छै। और लगातार एकटा डब्बा जे छै ई रेलवे के केहन घाटा में जा रहल छै और ई जे रेलवे के एकटा घाटा देख सकै छी। आइ से 1.5 साल पहिले एहिना स्वतंत्रता सेनानी एक्सप्रेस में जे यह पटरी पर 3 नंबर पटरी पर उ ट्रेन रहे छै, 3टा डब्बा के अहिना जला देल जाय छै। और एहने तरह के आइ एहि खबर के जरिए हम अहाँ सबके बीच छी। एतऽ पर किछु अधिकारी सब छनि, हुनका सबसे पहिले बात नहि पूछब, लेकिन ई एतेक पैघ घटना मधुबनी के मधुबनी स्टेशन पर ई दोसर बेर हुआ जा रहल है और लगातार ई दोसर घटना है। एहिसे पहिले स्वतंत्रता सेनानी एक्सप्रेस के अहाँ सब देखने हेबै, 3टा डब्बा जल जाय छै और फेर से ई आई ट्रेन के ई हाल, ई बर्बरता ई पर देख सकै छी। कहल जाय तऽ लोक जे छै रेलवे स्टेशन के अपन अड्डा बना दै छै, नशाखुरानी गिरोह होय या कोनो भी आपराधिक गतिविधि के एहन अड्डा बना देल छै जे ट्रेन में चढ़ि कऽ ओ अपन घर के सामान बुझै छथिन। लेकिन कहीं ना कहीं अगर प्रशासन एहि सब बात पर एक्टिव रहथिन तऽ कोनो भी लागल स्टेशन पर ट्रेन जे छै होइ छै ओहि पर नहि जाकर लोक के रोकथाम करथिन। और अगल बगल में आसपास कैमरा लागल छै, रेलवे स्टेशन परिसर में लगातार कैमरा लागल रहे छै, एहिसे सेहो पता भऽ सकैया आखिर किनकर हाथ छै, शॉर्ट सर्किट छै या कोनो गिरोह के द्वारा लगा देल जाइ छै। खैर ई जांच के विषय छै, एतऽ पुलिस अहाँ देख रहल छी, फोरेंसिक टीम आबऽ वाला छै, जांच होतै और अधिकारी सबके अहाँ सब बात सुनबै। सुबह लगभग 3:40-48 के आसपास खबर आई कि यहाँ पर रखे हुए खाली कोच, इसमें यात्री नहीं रहते हैं, तो ये जयनगर से एक ट्रेन जाती है, तो उसकी जो खाली कोच यात्रा उपरांत वो यहाँ रखी जाती है मधुबनी के प्लेटफॉर्म 3 पर। तो इसके एक कोच पे आग लगी करके खबर आई, तो पूरी टीम के साथ हम लोग समस्तीपुर आए। उससे पहले स्टेशन में हमारे जितने अधिकारी हैं, हमारे आरपीएफ के जवान हैं और बाकी सब लोग मिलके फायर ब्रिगेड को बुला के आग बुझा दी। तो यहाँ आने के उपरांत हम लोगों ने पूरी कोच की हम लोगों ने समीक्षा करी है और जांच प्रक्रिया का आदेश दे दिया है। जांच प्रक्रिया शुरू हो गई है। जांच रेलवे के 5 विभाग के सदस्य, 5 विभाग के सदस्य जो हैं वो मिलके कर रहे हैं अंतर विभागीय, और इसमें विद्युत विभाग, यांत्रिक विभाग, संरक्षा विभाग, परिचालन विभाग एवं सुरक्षा विभाग, तो सारे विभाग के जितने भी हमारे अधिकारी हैं वो इसकी गहन जांच करेंगे एवं जितनी भी बिंदुएं आ रही है उसमें यहाँ पर हम लोग आए तो कई लोगों ने अपनी प्रतिक्रियाएं रखी, अपने अपने मत दिए, तो सारी बिंदुओं पर अभी जांच शुरू हो गई है। तो जांच की क्या जांच प्रक्रिया का क्या निष्कर्ष निकला वो जब जांच प्रक्रिया खत्म हो जाएगी तभी बोल पाएंगे। सर, ये कौन सी ट्रेन की बोगी थी? जैसे हमने आपसे कहा, ये ट्रेन कुछ खाली कोचेस का है, ये इसमें यात्री नहीं है।